हो रहा है अभी। ये वाला, ये वाला, ये वाला ना, ये वाला, ये वाला, दोनों साइड, ये वाला दर्द है ना। यहाँ दर्द है आपका C5-6 में, और ये एटलस एक्सिस के पास C1-2। हाँ, अभी जितना जोर से चिल्लाइए ना, ये वाला देख रहे हो, ये अभी हो जाएगा आराम। ये सीधा चलने लगेगा एकदम बिल्कुल। ये वाला देखो, ये वाला देखो टेढ़ा हो गया तुम्हारा हड्डी। ये देखिए, इधर देखिए, यहाँ ये वाला हड्डी, ये वाला टेढ़ा हो गया। ये वाला देखिए कैसे हो गया, ये वाला ऐसे हो गया, कर्व बन गया, यहाँ कर्व बन गया। अभी इसको सीधा करते हैं। यहाँ भी थोड़ा सा गड़बड़ है, हाँ दर्द है ना, दर्द है ना यहाँ। हाँ, ये देखिए, ये वाला देखिए, हम कुछ नहीं किया अभी। हाँ, यहाँ दर्द हो रहा है, यहाँ भी दर्द है। ये वाला थोड़ा, ये वाला थोड़ा है। ये 5-6 S1 में आपको प्रॉब्लम है, ठीक है। लॉन्ग टाइम सिटिंग, यहाँ भी दर्द है। हाँ, लॉन्ग सिटिंग के वजह से ये दर्द हो रहा है। रात भर ये देखो, यहाँ देखो, यहाँ आइए दिखाते हैं आपको। यहाँ हाथ लगाइए, यहाँ हाथ लगाइए, ये इस तरह से हाथ लगाइए। ये वाला हाथ, एक सेकंड, ये वाला हाथ लगाइए। यहाँ पे हड्डी देखिए कैसा हो गया, ये दिख रहा है, ये दिख रहा है। ये अपने सीधे में नहीं है, ये ऊंचा हो गया ना, ये भी ठीक हो जाएगा। अभी एक बार में ठीक करेंगे इसको। ये प्रॉब्लम हो गया, देखिए ये वाला, देखिए ये देखिए, हाँ कट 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 आवाज भी कर रहा है, देखिए आवाज कर रहा है ना, हिल रहा है ना। और बोलती रात में नहीं जगते हैं, अब नहीं जगती है। ये वाला देखिए, यहाँ भी प्रॉब्लम देखो, पूरा स्पाइन ही खराब हो गया इनका एक तरह से। गलत तरीके से, गलत, हाँ गलत पोस्चर से ये हो रहा है। ठीक, एक तो लकड़ी का बनाना चाहिए इस तरह का, जैसे वो बचवा बोल रहा था ना। तो ठीक है, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, ठीक है। यहाँ कम हुआ, हाँ यहाँ है ना। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, मुंह से सांस ले रही है लगता है। लंबा सांस लीजिए, हाँ लंबा सांस लो, छोड़ो, लंबा सांस लो, छोड़ो, लंबा सांस लो, छोड़ो, ये देखो चलो ठीक है। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए जोर से। धीरे छोड़िए बॉडी को, छोड़िए, छोड़ दो, अब छोड़ दो ढीला। लंबा सांस लो एक बार, छोड़ो, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़िए, चलिए सीधा। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, एक बार लंबा सांस लीजिए, छोड़िए,
पैर को सीधा वाला बड़ा है, ये वाला छोटा है। दिख रहा है तुमको? छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। पापा को ले आओ। पापा को पापा को भी बैठने हड्डी को पहले पढ़ के आइए, जितना भी जॉइंट है उतना चाहिए। नेक्स्ट इसका कब होगा सर? 4 दिन, मंगल को कराएंगे। तीसरा दिन के बाद मंगल तीसरा दिन आज मतलब नहीं, गर्दन और कंधा तक लंबा सांस लीजिए, बस लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। सीधा उठा, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। पानी पी रहा नहीं? हाँ थोड़ा है दर्द, थोड़ा है नहीं इसमें बचा हुआ। ये वाला थोड़ा है, ज़्यादा हाँ थोड़ा है इधर। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, बस लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। दर्द दे रहा है। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। अरे बाप रे। तो ठीक है अभी? हाँ ठीक हुआ? हाँ। दर्द कम हुआ? फिर भागने के लिए सीधा रखिए, बिल्कुल सीधा रखिए हाथ को, ढीला छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। पैर सीधा रखो। हो गया आज थोड़ा वाले। हो गया। अब देखिए तो थोड़ा गर्दन का, कमर का, आगे झुका, आगे झुको। झुके हाँ मतलब पूरा झुक जाओ, कोई दिक्कत नहीं, झुको। चक्कर आता था ना? नहीं कुछ नहीं है। कुछ नहीं आ रहा है? नहीं। गर्दन ठीक है? कितना दिन से प्रॉब्लम था आपका? आज 1 साल? हाँ आराम से। कितना मिनट में आराम मिला भी आपको? 10 मिनट आराम से। 10 मिनट। 10 मिनट में? आपके जैसा जिनको प्रॉब्लम है उनको क्या कहेंगे आप? यहाँ भेजेंगे एड्रेस जरूर है। आप बस कमीशन दे दीजिए। चलिए ठीक है।